50 साल के हो के भी जब डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर आपको चेकअप के बाद ये बताए कि आपका दिल जवानों की तरह धड़कता है, ब्लड शुगर लेवल आपके स्टेबल हैं, शरियानें आपकी कुशादा और हमवार हैं। तो ये दरअसल एक दिन की कहानी नहीं है, ये एक सफ़र है, लेकिन ये सफ़र ऐसा सफ़र है जो कि बग़ैर महँगी अद्वियात के आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ़ 4 चीज़ें दरकार हैं जो कि आपके किचन में मौजूद हैं। आपको दरकार है लाल प्याज़, काली मिर्च, हल्दी और ऑलिव ऑयल, ज़ैतून का तेल। ये एक ऐसा नुस्ख़ा है जिसने रिसर्चर्स की तवज्जो अपनी तरफ करवा ली है और इस नुस्ख़े के इस्तेमाल से लोगों के दिल की सेहत बेहतर होने के साथ-साथ उनकी शरियानें कुशादा हो रही हैं, उनके ब्लड शुगर लेवल जो हैं वो स्टेबल हो रहे हैं। और ये एक नुस्ख़ा ऐसा नुस्ख़ा है जो कि बहुत सारी अद्वियात से, जो महँगी किस्म की अद्वियात हैं, ख़ास तौर पे जो दिल के लिए अद्वियात हैं, जो इंसुलिन है, जो आप अपनी शुगर को स्टेबल करने के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इन सब अद्वियात से आपकी जान छुड़ा सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं मिन्नत मकसूद, आपकी न्यूट्रिशनिस्ट और पाकिस्तान की पहली न्यूट्रास्यूटिकल कंसल्टेंट। आप जानते हैं कि जो हमारा दिल है, इस पूरे सिस्टम को, इस पूरे निज़ाम को रोज़ाना कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा होता है। इसके साथ-साथ जो हमारी शरियानें हैं, वो भी या तो कोई प्लेक जमने की वजह से तंग होना शुरू हो जाती हैं या फिर बढ़ती उम्र की वजह से शरियानें तंग होना शुरू हो जाती हैं, उनकी लचक कम होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से दौरान खून मुतासिर होता है। और इसी तरह तीसरे नंबर पे क्या होता है कि मुख्तलिफ तरह के खाने खाने की वजह से ब्लड शुगर लेवल फ्लक्चुएट करना शुरू कर देता है। और अगर आप इन तीनों चीज़ों के बैकअप पे देखें तो सिर्फ एक ही मुजरिम है जो कि तीनों चीज़ों के पीछे काम कर रहा होता है, और वो मुजरिम है इन्फ्लेमेशंस, सोजिशें। ये सोजिशें हर एक के जिस्म के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकती हैं। हमारी ग़िज़ाई आदत इन सोजिशों को जिस्म में या तो कम कर देती हैं या फिर इसको बढ़ाना शुरू कर देती हैं। अब चूंकि हम नुस्खे की बात करेंगे तो इस नुस्खे के अंदर जो सबसे अहम चीज़ है वो क्या है कि ये चारों चीज़ें एंटीऑक्सीडेंट हैं। ये चारों चीज़ें हमारे दिल की सेहत के साथ साथ हमारे जिस्म के अंदर से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करती हैं। सबसे पहले हम लाल प्याज के ऊपर बात करेंगे। तो जो लाल प्याज है, इसके अंदर एक पावरफुल फ्लेवोनॉइड होता है जिसको क्यूरसिटिन कहते हैं। क्यूरसिटिन बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का है, ना सिर्फ एंटीऑक्सीडेंट है बल्कि ये आपके इम्यून सिस्टम को, आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को रॉकेट की तरह बूस्ट कर देता है। अगर आप 100 ग्राम प्याज खा लेते हैं तो 4 घंटे के बाद आपका शुगर लेवल 40 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के हिसाब से नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है। ये दिल की सेहत को तक़वियत देता है, सोजों को कम करता है। कोलेस्ट्रॉल की वजह से जो शरियानों में प्लेक जमना शुरू हो जाता है, ये उसको आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर देता है। और ये दोनों के दोनों काम उन लोगों के लिए बहुत अहमियत रखते हैं जो या तो दिल के आर्जे में मुब्तला हैं या जिनको डायबिटीज़ है। एंथोसायनिन्स जो कि प्याज को लाल रंग देता है, ये बहुत पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। यही वजह है कि ये हमारे जिस्म के अंदर से 17 किस्म की सोजिशों को ख़त्म कर सकता है। इसके अलावा इसके अंदर एक और जो बहुत ही पावरफुल चीज़, पावरफुल कंपाउंड मौजूद है, वो एलाइल प्रोपाइल डिसल्फाइड है जो कि एंटी डायबिटिक इफेक्ट रखता है। क्लिनिकल स्टडीज ने इस बात को प्रूव कर दिया है कि अनियन के अंदर मौजूद ये कंपाउंड आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर सकता है, आपकी लिपिड प्रोफाइल को इम्प्रूव कर सकता है, और इसके साथ साथ ये एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज से भरा हुआ है और आपके जिस्म के अंदर जो हार्मफुल बैक्टीरियाज हैं उनको किल करना शुरू कर देता है, ख़ास तौर पर एच पाइलोरी को। इसके बाद दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे टर्मरिक यानी कि हल्दी की। हल्दी के अंदर आप अच्छी तरह जानते हैं कि कुरकुमिन एक ऐसा पावरफुल कंपाउंड है जो कि एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी माइक्रोबियल है। यही कुरकुमिन जो है ये आपके ब्लड शुगर लेवल को डिक्रीज करता है, लिपिड प्रोफाइल को बेहतर करता है और ये आपके शरियानों की हिफाजत करता है। गोया ये न्यूरो प्रोटेक्टिव के तौर पे काम करता है, जिसकी वजह से आपकी जो कॉग्निटिव हेल्थ है वो भी इम्प्रूव होना शुरू हो जाती है। आप जानते हैं कि आपकी कॉग्निटिव हेल्थ के इम्प्रूव होने का मतलब यह है कि आपको दिमागी मसाइल से छुटकारा मिलना शुरू हो जाता है, आपकी एंजाइटी बेहतर होना शुरू हो जाती है, आपकी डिप्रेशन बेहतर होना शुरू हो जाता है, जो बढ़ती उम्र के साथ याददाश्त के मसाइल आते हैं वो बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी है और वो क्या है कि आपकी जिगर की सेहत को भी सपोर्ट करता है। ख़ास तौर पर अगर फैटी लिवर है तो हल्दी ज़बरदस्त तरीके से उसको ठीक कर सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट हम बात करेंगे वो ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून के तेल की करेंगे। जैतून के तेल के बारे में जो इसके फ़वाइद हैं, ये आप यकीन करें कि ख़ास तौर पर दिल के लिए ये इतना फ़ायदेमंद है कि ये एक वीडियो में इसको इकट्ठा करना, इसको समोना दरिया को कूज़े में बंद करने के मुतरादिफ है। आप ऐसा नहीं कर सकते, इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। इन शॉर्ट
लेकिन इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, जो कि स्टडीज़ ने प्रूव किया है, वो ये है कि उन्होंने तजर्बा किया है ग्रुप के ऊपर कि जिस ग्रुप को रोज़ाना दूध के साथ 1 चम्मच ऑलिव ऑयल का दिया गया, वो 80 के होकर भी यानी 80 प्लस के बाद भी सीढ़ियाँ जवानों की तरह चढ़ सकते थे और उतर सकते थे। तो अब आप अंदाज़ा करें कि इससे मुराद ये हुआ कि जो ऑलिव ऑयल है वो आपके दिल की सेहत को जवान रखता है। एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर मौजूद हैं और न्यूरोडिजेनरेटिव जो डिज़ीज़ आ रही होती हैं, यानी बढ़ती उम्र के साथ जो वहम की बीमारी है, याददाश्त की बीमारी है, वो सारी की सारी इसके इस्तेमाल से उनके जो खतरात हैं वो कम होना शुरू हो जाते हैं। एंड पे हम बात करेंगे ब्लैक पेपर की, यानी कि काली मिर्च के अंदर जो कंपाउंड मौजूद है उसको पिपराइन कहते हैं। पिपराइन बेसिकली काली मिर्च हम हमेशा हल्दी के साथ इसलिए इस्तेमाल करते हैं किसी भी चीज़ में, यहाँ तक कि सप्लीमेंट्स में भी, क्योंकि ये हल्दी को बहुत देर तक आपके ब्लड के अंदर ठहरा के रखता है, जिसकी वजह से जो जहरीले मादे हैं वो हल्दी के सामने रुक नहीं पाते, वो फ़ौरन आपके ब्लड को छोड़ना शुरू कर देते हैं, आपका ब्लड प्यूरिफाई होना शुरू हो जाता है। और ये इसी तरह ये यकीनी बनाता है, यानी कि जो ब्लैक पेपर है, ये यकीनी बनाता है कि हल्दी जो है ये आपके जिस्म में जज़्ब होके अपना काम कर सके। ये आपके हाज़मे के अलावा आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। अब हम आते हैं इस नुस्खे को बनाने की तरफ, तो इसको बनाना इंतहाई आसान है। आपने सिर्फ क्या करना है कि 1 टेबल स्पून, 1 खाने का चम्मच ऑलिव ऑयल नॉन स्टिक पैन में हल्का सा गरम करना है और इसके अंदर एक दरमियानी प्याज के स्लाइसेस काट लें। इसको 2 से 3 मिनट के लिए सौते करें। सौते करने के बाद आप इसके अंदर हाफ टी स्पून घर की पिसा हुआ जो ऑर्गेनिक हल्दी होगी, वो घर की पिसी हुई ऑर्गेनिक हल्दी का आपने इस्तेमाल करना है, हाफ टी स्पून वो शामिल करें और इसके साथ ही आप बिल्कुल 1 से 2 चुटकी काली मिर्च की शामिल करें और इसको दोबारा 1 से 2 मिनट के लिए इसको पका लें। पकाने के बाद आप इसको 3 दिन तक फ्रिज में रख के इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको डायरेक्ट भी खा सकते हैं, आप इसको सलाद में डाल के भी खा सकते हैं। आप सुबह के वक़्त इसको ब्रेड पे, टोस्ट पे लगा के भी खा सकते हैं। अगर आप डाइट प्लान पे हैं, तो ये आपको ज़बरदस्त तरीके से वेट लॉस में भी हेल्प करने वाला है। लेकिन अगर आप डाइट प्लान पे नहीं हैं, आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, अगर आप दिल के किसी आर्ज़े में मुब्तला हैं, अगर आप अपने शरियानों को खुला करना चाहते हैं, इन्हें कुशादा करना चाहते हैं, उनको लचकदार करना चाहते हैं, तो आप यकीन करें कि ये रेमेडी ऐसी रेमेडी है जिसने रिसर्चर्स की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली है। मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। अपने प्यारों को, रिश्तेदारों को वीडियो शेयर करके प्यार और मोहब्बत का सबूत दिया करें। नेक्स्ट वीडियो में नई मालूमात के साथ फिर से हाजिर होगी। मेरा मकसूद है साइनिंग ऑफ। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।